Student of 8th standard, today we start the next lesson of your second term, lesson number 9, cutting edge technologies. You all students aware about today's latest technology. All the IT department uses high level or latest technology to develop softwares, applications and any kind of techniques, and these kind of technique is also known as cutting edge technology. Cutting edge technology is a modern and latest technology that employ the latest and high level IT developments. We can also say it as state of the art technology. So let us discuss some cutting edge technology in detail. These are some technologies which are very famous in today's, and the first technology is AI, artificial intelligence. Artificial intelligence is used to create robots which give them intelligence to react or act according to your queries, according to your commands. So that's why artificial intelligence means we add some intelligence to the system, to the technology, and that technology responds according to our commands which we give to it. Artificial intelligence is a branch of computer science. Computer science ki hi ek branch hai. It aim to create intelligent machine that think, work and react like human beings. Artificial intelligence in human being is also intelligent. They have intelligence to react and work and think according to their brain. Same as these kind of intelligence maintained in our systems like robot and smart watch. You also see the smart watch. You just put the small watch on your wrist and that smart watch manage your heartbeat, walking steps and so on. So these are the intelligence put in the maintain in the software, and that software reacts or work according to the intelligence. Computer doesn't work itself. Human being put that intelligence in the system. In other words, AI is a replication of human intelligence. It is an AI in artificial intelligence. But what is it? Human being ke through hi di gayi ek replications hai. Human being ki hi intelligence hai wo jo usko programming karke system mein update karta hai, aur system which is processed by machine, especially computer system. AI is in use everywhere today, from smartphone to cars to home and even banking establishment and so on. To beta, artificial intelligence zaruri nahi hai ki hum robots mein hi dekhein. Artificial intelligence उन सभी सिस्टम या मशीन्स में हैं या डिवाइसेस में हैं जो हमारी कमांड के अकॉर्डिंग थिंक और रिएक्ट करती है, वर्क करती है. तो वहाँ पर इंटेलिजेंसी पाई जाती है. जैसे आजकल सभी बच्चों को स्मार्ट वॉच का पता है, स्मार्टफोन का पता है. तो स्मार्टफोन में भी एक, कई फ़ोन्स में जोवी नाम का एक सॉफ्टवेयर होता है. वो ऑटोमेटिकली क्या करता है कि आपके डेली वर्किंग को, डेली एक्सरसाइज को काउंट करता रहता है कि आप कितने स्टेप चले, कितना टाइम आपने रनिंग की, ठीक है, हार्ट बीट आपकी क्या है, आपका डेली का ये जो मेंटेन है ये अपने आप वो क्या कर रहा है, मैनेज कर रहा है, रिएक्ट कर रहा है कि ह्यूमन. तो ये सारी इंटेलिजेंसी कंप्यूटर सिस्टम में ले लो या स्मार्टफोन में ले लो, किसी भी सिस्टम में ले लो, खुद नहीं होती. ह्यूमन बीइंग उसकी प्रोग्रामिंग करता है और उसको वो प्रोग्रामिंग को मेन सिस्टम में देता है, अपलोड करता है, तब जाके उसकी इंटेलिजेंसी अक्कर होती है. नेक्स्ट इज एप्लीकेशन ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी. द फॉलोइंग आर सम एप्लीकेशन ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. फर्स्ट इज एजुकेशन. AI हैज brought in a major revolution in education sector by providing easy access to educational resources through smart devices and computer. With the automation of administrative tasks, the institutions have been able to significantly cut down on the time spent on completing this difficult task. तो देखो, एजुकेशन में भी क्या है बेटा, आजकल प्रोजेक्टर के थ्रू आपको नॉलेज दी जाती है. हमारे पास कुछ सिस्टम इस तरह से बना दिए गए हैं कि आप डिफ़िकल्ट टास्क को ईजिली कर सकते. फॉर एग्ज़ाम्पल, स्मॉल एग्ज़ाम्पल ऑफ योर सिस्टम इज कैलकुलेटर. फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे कैलकुलेटर हो गया, तो कैलकुलेटर क्या है, आपकी कैलकुलेशन डिफ़िकल्ट टास्क को
ये मैंने बहुत छोटी सी एग्जांपल ली है। तो साइंटिफिक कैलकुलेटर भी है जिसमें आपको साइन कोस टैन वगैरह कुछ परफॉर्म नहीं करना पड़ता, लॉगरिथम निकालने नहीं पड़ते, यू जस्ट पुट द आइटम्स, पुट द नंबर्स इन इट एंड दे परफॉर्म देयर एक्शन अकॉर्डिंग टू योर कमांड्स, अकॉर्डिंग टू योर क्वेरी, अकॉर्डिंग टू योर क्वेश्चन और स्टेटमेंट्स। तो द इंस्ट्रक्शन हैव बीन एबल टू सिग्निफिकेंटली कट ऑन द टाइम स्पेंड ऑन कंप्लीटली डिफिकल्ट टास्क, दस एनेबलिंग एजुकेटर टू डिवोट सम टाइम्स ऑफ मोर टाइम टू स्टूडेंट्स। तो वो क्या करते हैं, टेक्निक्स बना देते हैं जिससे काफ़ी टाइम बच जाता है और वो ज़्यादा एजुकेशन उस टाइम में दे सकते हैं। नेक्स्ट इज़ गेमिंग। आजकल तो बहुत सारी गेम है, जैसे फ्री फायर हो गई, आपके पास पबजी हो गई, यहाँ पर बहुत सारी इस तरह से। द गेमिंग इंडस्ट्री वॉज प्रोबेबली वन ऑफ द फर्स्ट टू अडॉप्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। द AI प्ले अ क्रूशियल रोल इन स्ट्रेटेजिक गेम्स सच एज लूडो, भी आप खेल सकते हो, चेस, पोकर, टिकटॉक टो एंड सो ऑन, वेयर अ मशीन मस्ट थिंक अबाउट अ लार्ज नंबर ऑफ पॉसिबल पोजिशन बेस्ड ऑन कंप्यूटिंग नॉलेज। तो आपके पास आजकल लॉट ऑफ गेम्स हैं जहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दी जाती है। तो मैं इसकी एग्जाम्पल दे रही हूँ, जैसे पबजी हो गया, ठीक है, फ्री फायर हो गया, और भी बहुत सारी ग्रैनी वगैरह की गेम्स आती हैं जिसमें वो खुद उनको सर्च करते हैं और हिट करते हैं। इट मीन्स कि दिस काइंड ऑफ इंटेलिजेंस पुट इन दीज गेम्स। इंटेलिजेंट रॉबर्ट्स, रॉबर्ट्स कैन परफॉर्म द टास्क गिवन बाय ह्यूमन बीइंग, रॉबर्ट्स आर एक्सीलेंट एट सिंपल प्रिसाइज रेपिटेटिव टास्क, दीज मेक देम सूटेबल फॉर मैन्युफैक्चरिंग। तो फर्स्ट आई गिव यू द एग्जाम्पल ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज रॉबर्ट। तो इन आर काफ़ी लंबे टाइम से जो रोबोट्स हैं वो AI की मेजर एग्जाम्पल हैं, क्योंकि काफ़ी लंबे टाइम से ह्यूमन बीइंग का जो काफ़ी काम है, काफ़ी टास्क जो है वो रोबोट्स के थ्रू उनमें प्रोग्रामिंग, उनमें इस तरह से सिस्टम अपलोड किया जाता है कि वो कर सकते हैं। Nowadays 90% ऑफ रोबोट्स वर्क इन मैन्युफैक्चरिंग एंड दे आर यूज इन इंक्रीजिंग डे बाय डे। तो 90% कहते हैं कि रोबोट जो है बनाए जाते हैं, मैन्युफैक्चर्ड होते हैं, और उनका जो काम है वो दिन हर दिन क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। इन 2010 मैन्युफैक्चर अबाउट 121,000 इंडस्ट्री रोबोट्स। इन 2015 दे बॉट मोर देन ट्वाइस एज मैनी। एज रोबोट बिकम मोर लाइक ह्यूमंस, दे हैव बिकम मोर यूजफुल आउटसाइड मैन्युफैक्चरिंग एज वेल। तो आजकल क्या हो रहा है, पहले अगर उनमें कुछ जो टास्क कम कर सकते थे, अब और भी हमारे पास क्या है, टास्क उनके बन गए हैं। जैसे यहाँ पर एग्जांपल दिए ह्यूमनॉइड रोबोट थिंकिंग, तो ये क्या कर रहा है, रोबोट सोच रहा है, थिंक कर रहा है। तो इस तरह की हम क्या कर सकते हैं कि रोबोट्स में भी इंटेलिजेंसी दी गई है, वो थिंक एंड रिएक्ट कर सकता है। नेक्स्ट इज विजन सिस्टम। दिस सिस्टम अंडरस्टैंड इंटरप्ट एंड कॉम्प्रिहेंड विजुअल इनपुट्स ऑन द कंप्यूटर। तो बेटा ये विजन सिस्टम्स होते हैं, जैसे आपने कई बार सुना होगा कि मशीन्स होती है जो स्कैन करती है, तो वो गोल्ड, डायमंड या मनी जो होती है, या उसको क्या कर सकते, कैप्चर कर सकते हैं ना। तो मोस्टली जैसे हम एयरपोर्ट पे पैसेंजर्स आते हैं, तो वहाँ पर वो इन स्कैनिंग मशीन्स लगी होती है जिससे वो विजन सिस्टम डाले होते हैं कि इसमें क्या है, और उसी अकॉर्डिंग स्मगलर्स वगैरह जो होते हैं पकड़े जाते हैं। तो इनकी कुछ एग्जाम्पल है विजन सिस्टम की। तो डॉक्टर्स यूज़ क्लिनिकल एक्सपर्ट सिस्टम टू डायग्नोज द पेशेंट। तो आजकल बहुत सारे डॉक्टर्स जो हैं वो इस तरह के सिस्टम यूज़ करने शुरू हो गए, जिसको हम एक्सपर्ट सिस्टम कहते हैं, जिनमें बहुत सारे एक्सपर्ट्स की नॉलेज डाल के वो सिस्टम बनाए जाते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग वो सिर्फ उसके सिम्टम्स, जैसे हम भी कई ऐप्स देखते हैं तो हम उनमें अपने सिम्टम्स बताते हैं, वो बता देते हैं हमें इस तरह की प्रॉब्लम्स है, है ना। तो इस तरह की जो सिस्टम्स डॉक्टर भी यूज़ करते हैं, पुलिस यूज़ कंप्यूटर सॉफ्टवेयर दैट कैन रिकॉग्नाइज द फेस ऑफ ए क्रिमिनल विद द स्टॉर्ड पोर्ट्रेट मेड बाय स्केच आर्टिस्ट। तो पुलिस भी इस तरह से बहुत सारे सिस्टम यूज़ करते हैं जिसके थ्रू वो फेस रिकॉग्नाइज करते हैं, या आपने TV मूवीज़ में बहुत बार देखा होगा। स्पाइंग एरोप्लेन टेक फोटोग्राफ विच आर यूज टू फिगर आउट स्पेशल इंफॉर्मेशन और मैप ऑफ द एरिया। तो ये एरोप्लेन, ड्रोन वगैरह भी जो है वो भी हमारे पास फोटोग्राफ्स वगैरह क्लिक करते हैं, और उनसे भी हम देखते हैं कि कहाँ से क्या रिएक्शंस आ रहे हैं। स्पीच रिकॉग्नाइजेशन की हम जो बात कर रहे हैं, तो वो भी हमें मैनेज करते हैं कि स्पीच, सम इंटेलिजेंट मशीन आर कैपेबल ऑफ आइडेंटिफाइंग वर्ड्स एंड फ्रेजेस एंड कन्वर्टिंग देम इनटू मशीन लैंग्वेज। दिस सॉफ्टवेयर कैन बी यूज्ड इन होम एंड बिजनेस हाउसेज टू कम्युनिकेट विद कंप्यूटर।
इट कन्वर्ट वर्ड इंटू टेक्स्ट वाया वर्ड प्रोसेसिंग. जैसे आजकल क्या है, स्पीकिंग स्पीच रिकॉग्नाइजेशन होता है ना, आप गूगल पे जाते हो, स्पीच का वॉइस बटन को क्लिक करते हो, आप जो बोलते हो वो लिखा जाता है, दैट इज़ अ स्पीच रिकॉग्नाइजेशन बटन. ऑटोनोमस व्हीकल्स फॉर आजकल तो कार वगैरह में भी इस तरह के सिस्टम आ गए कि हमें की प्रेस करनी की नहीं लगानी पड़ती ड्राइविंग के लिए, वो उनमें सिस्टम्स होते हैं जिस तरह से बताएंगे उसके अकॉर्डिंग रिएक्शन करेंगे. फॉर क्वाइट सम टाइम सेल्फ ड्राइविंग कार्स हैव क्रिएटेड अ स्टीर इन द AI इंडस्ट्री. इज सेल्फ ड्राइविंग कार आल्सो कॉल्ड एन ऑटोनोमस कार और ड्राइवरलेस कार इज अ व्हीकल दैट यूज अ कॉम्बिनेशन ऑफ सेंसर. उसमें सेंसर्स लगे होते हैं, कैमराज होते हैं, रेडर्स एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी लगी होती है जिसके थ्रू वो बिहेव करते हैं. कंपनीज डेवलपिंग एंड टेस्टिंग ऑटोनोमस कार्स इंक्लूड ऑडी, BMW, गूगल, जनरल मोटर्स, फॉक्सवैगन एंड वोल्वो. तो दीज आर द कार विच यूज द ऑटोनोमस व्हीकल्स सिस्टम इन देयर कार. नेक्स्ट एंड लास्ट टॉपिक ऑफ AI इज चैटबॉट्स. वर्चुअल असिस्टेंट और डिजिटल असिस्टेंट्स और आर सम न्यू टूल्स. वर्चुअल बेटा होता है जो हमारी इमेजिनेशन से होता है. जैसे आप कंप्यूटर में कोई भी काम करती हो तो दैट इज़ नॉट अ प्रैक्टिकल इन आवर लाइफ. दीज आर सिस्टम्स आर वर्चुअल. तो यहाँ पर जो भी असिस्टेंट्स होते हैं दैट आर वर्चुअल और डिजिटल असिस्टेंट्स होते हैं. ये कुछ कहते नए टूल्स जो हैं हमने इंटरेक्ट किए हैं किन के बीच में, ह्यूमन बींग्स और कंप्यूटर के बीच में. दीज डेज आलमोस्ट एवरी हाउस होल्ड हैज़ अ वर्चुअल असिस्टेंट दैट कंट्रोल द अप्लाइंसेज एट होम. आजकल ना क्या होता है कि घरों में भी ये सिस्टम यूज़ होने शुरू हो गए हैं कि जिस रूम में जाते हो सेंसर्स वगैरह लगे होते हैं उस रूम की लाइट्स ऑन हो जाएंगी नेसेसिटी के अकॉर्डिंग. जहाँ जहाँ लाइट्स ऑन हो जाएंगी, अगर आप बाहर आते हो तो लाइट्स ऑफ हो जाएगी. तो दीज डेज आलमोस्ट एवरी हाउस होल्ड हैज़ अ वर्चुअल असिस्टेंट दैट कंट्रोल द अप्लाइंसेज एट होम. वॉशिंग मशीन कैसे है, वाटर सिस्टम कैसे है, तो ये सारे हम अपने फ़ोन में या इनकी ऐप्स को डाउनलोड करके करके आलमोस्ट जो सिस्टम्स कंप्यूटर बेस्ड होते हैं उनको मैनेज कर सकते हैं. सम नॉट वर्दी एग्जाम्पल इंक्लूड सीरी, जैसे सीरी हो गया, कोर्टाना हो गया, गूगल असिस्टेंट हो गया, विच आर गेनिंग पॉपुलैरिटी बिकॉज ऑफ द यूजर एक्सपीरियंस दे प्रोवाइड. Amazon's इको इज एन एग्जाम्पल ऑफ हाउ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी कैन बी यूज टू ट्रांसलेट ह्यूमन लैंग्वेज इन टू डिजायरेबल एक्शन. इट कैन ऑल्सो टू कंट्रोल द डिवाइसेज एट होम, बुक ऐप्स and make phone calls, order your favorite food, check the weather condition and so on. इस तरह से आप चैट बोर्ड्स को भी यूज़ कर सकते हो. जैसे आर्टिफिशियल, यहाँ पर बताया गया कि Amazon Echo's एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी की एक मेजर एग्जांपल है जो हमें बताती है कि किस तरह से हम ह्यूमन बीइंग लैंग्वेज को ट्रांसलेट करते हैं एक लैंग्वेज से. जैसे मान लो मेरे को चाइनीज़, हमें चाइनीज़ नहीं आती तो वो हमारी लैंग्वेज को चाइनीज़ लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देंगे. इट कैन बी यूज टू कंट्रोल द डिवाइस. हम घर पर बैठे बैठे इन डिवाइसेस को कंट्रोल कर सकते हैं और मेक फोन कॉल्स भी बंद कर सकते हैं, बुक कैब वगैरह भी कर सकते हैं, ऑर्डर कर सकते हैं अपने फेवरेट फूड्स को, चेक द वेदर कंडीशन. ये सारे हम अपने मोबाइल फ़ोन में करते हैं ना, वेदर चेक करते हैं, फेवरेट फूड ऑर्डर करते हैं, फ़ोन कॉल्स भी करते हैं, शॉपिंग भी करते हैं. तो दीज आल आर एन एग्जाम्पल ऑफ वर्चुअल असिस्टेंट्स. ओके स्टूडेंट्स, ये था AI. आई होप यू आर लिटिल बिट अंडरस्टैंड द टॉपिक ऑफ AI. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे स्टूडेंट्स.